देखिए, अगर आपकी भी बाइक स्टार्ट करके गियर लगाने पर इस तरह चैन स्पॉकेट से खर खर की आवाज कर रही है, तो आपको बिल्कुल नहीं घबराना है। सबसे पहले 8 नंबर की गोटी से छोटा स्पॉकेट पाला को खोल लेना है। उसके बाद 10 नंबर की गोटी लेकर छोटा स्पॉकेट बोल्ट खोलकर पत्ती और स्पॉकेट को बाहर निकाल लेना है और उस जगह को अच्छे से साफ कर लेना है। फिर नया स्पॉकेट लेकर स्पॉकेट और पत्ती लगाकर अच्छे से बोल्ट को टाइट कर लेना है। फिर स्पॉकेट पाला को कस लेना है। उसके बाद चैन की आवाज सही हो जाएगा।